ओम नमस्ते मित्रों, कैसे हैं आप। आइए आज जानेंगे सर्दी को भगाने वाला ऐसा कौन सा प्राणायाम है जो हम दिसंबर और जनवरी की भयंकर सर्दी में करते हैं तो हमें वो कपकपाने वाली ठंड से बचाए रखता है, जल्दी जल्दी जुकाम, जल्दी जल्दी खांसी, जल्दी जल्दी कफ रोगों से बचाए रखता है। तो आइए देर न करते हुए, समय को ज्यादा न लगाते हुए आज जानेंगे इस अद्भुत अनोखे अभ्यास को, प्राणायाम को, जो हमें सर्दी से बचाने का काम करेगा। तो आशा है आप इस वीडियो को खुद भी देखेंगे, पसंद आने पर इसे शेयर भी करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे। तो जानते हैं इस अद्भुत प्राणायाम के बारे में, जिसका नाम भी बताएंगे आपको। तो कैसे करना, देखो अपना सीधा हाथ कौन सा है, राइट हैंड अपना ये हो गया। इसे ऐसे करके सीधी ओर की नासिका से, इसे दाहिनी नासिका से सांस को भरा और बाई नासिका से छोड़ दिया। पुनः दाहिनी नासिका से भरेंगे और दाहिनी नासिका को बंद करते हुए बाई नासिका से छोड़ दें। तो ये बोला जाता है सूर्य भेदी प्राणायाम। नाम से ही जैसे परिचय हो रहा है इसके गुण कर्म स्वभाव के बारे में कि सूर्य भेदी यानी हमारे अंदर की ऊर्जा को जागृत करने वाला अभ्यास। शरीर के अंदर ऊर्जा के स्रोत है, समझ लीजिए, ईश्वर कृत, इस प्रकृति कृत, परमात्मा के द्वारा बनाए हुए और प्रकृति के बनाए हुए। तो इन स्रोतों को अगर हम जागृत करना जान जाए तो हमारी कई मुश्किलें आसान हो जाती। हमें निरोगी काया और दीर्घायु जीवन भी उन शारीरिक अंदर की जो अवस्था है उनको जानने के बाद प्राप्त हो। तो योग उनमें से एक ऐसी अवस्था है कि हमारे ऋषि मुनि, प्राचीन ऋषि मुनियों का ये लाखों करोड़ों वर्षों का, अरबों वर्षों का जब से सृष्टि है, जब से वेद है, तब का ये ज्ञान है, योग ज्ञान। और इसको अगर हम करते हैं तो उन लाभों से हम भी रूबरू हो जाते हैं और लाभान्वित हो जाते हैं। तो आपने समझा होगा कैसे सीधी ओर की नासिका से सांस को भरा, बाहिनी से छोड़ दिया, फिर खींचे, बाई से खींचा, दाहिनी से, ऐसे करके। तो इसमें दो ही कार्य करने हैं, सीधी ओर से खींचेंगे और बाई ओर से छोड़ेंगे। तो ये बोला जाता है सूर्य भेदी प्राणायाम। तो इसे हर दिन करना आपको सर्दी से बचाकर रखेगा। और जो भाई बहन लो बीपी यानी निम्न रक्तचाप से पीड़ित रहते उनके लिए भी रामबाण है। जो जिनका रक्तचाप, जिनका ब्लड प्रेशर लो रहता हो, उनके लिए भी ये सूर्य भेदी प्राणायाम बहुत ही कारगर और रामबाण है। तो इस अभ्यास को कर सकते हैं जो दिसंबर और जनवरी की सर्दी के जल्दी शिकार हो जाते हैं या कफ रोगों से पीड़ित हो जाते हैं, फेफड़े उनके आवाज करने लगते हैं, तो उनके लिए भी बहुत अच्छा अभ्यास। इस अभ्यास को करें और सर्दी में गर्मी का एहसास पाए। इसके अलावा छोटे छोटे सूक्ष्म अभ्यास भी कर सकते हैं। ये है, देखें, ऐसे करेंगे, ऐसे करके 10 बार एक ओर से किया, 10 बार दूसरी ओर से किया। इससे ऐसे क्लिपिंग भी कर सकते हैं, 1 2 3 4, 1 2 3 4, ऐसे भी कर सकते हैं। ये भी हाथों की सारी नस नाड़ियां खुल जाती है और जो हमारा निष्क्रिय रहता है शरीर, वो सक्रिय हो जाता है। तो इन छोटे छोटे ये हाथों के सूक्ष्म अभ्यास है, देखेंगे, करेंगे तो आप भी लाभ इनका पाएंगे। ऐसे करके घुमाएं, गोल गोल घुमाएं, ये कंधे आपके कैसे मजबूत रहे, ऐसे ही करके, और कुछ नहीं कर सकते तो ऐसे करके ये हाथों का घर्षण ऐसे करके चेहरे पर लगाना सुबह उठते ही। तो ये छोटे छोटे अभ्यास हैं और बड़े बड़े लाभ हैं। इनको करेंगे तो आप भी इनका लाभ पाएंगे। तो आशा है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे आगे भी बढ़ाएं, अपने शुभ चिंतकों को भेजें, अपने प्रियजनों को भेजें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी ही वीडियो पुनः आती रहे। और आप चाहते हैं आप
अपने संबंधी कोई बीमारी से संबंधित योग के बारे में जानना चाहते हैं, कौन से रोग में हम कौन सा अभ्यास करें, तो आप कमेंट में लिख सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, ओम नमस्ते।